إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ مرتبہ شکر کے جس کی توفیق سے درس قرآن کے ان بابرکت لمحات میں ہم سب حاضر ہیں۔ دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے علمی اضافے برکت اور نجات کا ذریعہ فرمائے۔ پانچویں رکوع کی یہ آخری آیت مبارکہ ہے اور انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ہمارا چھٹا رکوع جو ہے وہ شروع ہوگا۔ بڑا اہم عنوان ہے اور یہ آیت مبارکہ بنیادی طور پر نازل تو یہودیوں کے ان علماء کے بارے میں ہوئی کہ جو دین اسلام کے بارے میں اور سرکار اسلام اسلام کے بارے میں حق جاننے کے باوجود حق بات بتاتے نہیں تھے، لیکن اس آیت سے ہمارے لیے بھی درس ہے اور قیامت تک کے لوگوں کے لیے درس ہے کہ حق بات کو جاننے کے باوجود چھپا کے رکھنا، نہ بتانا یا حق بات کو بگاڑنا، خاص طور پر دین کے معاملے میں یہ کتنے بڑے گناہ کا اور اللہ کے عذاب کا باعث ہے۔ فرمایا ان الذین، بے شک وہ لوگ، یکتمون، جو چھپا لیتے ہیں، ما انزل اللہ من الکتاب، جو اللہ نے اپنی کتاب سے نازل فرمایا، ویشترون بہ ثمنا قلیلا، اور اس کے بدلے میں تھوڑی سی قیمت لے لیتے ہیں، یعنی دنیا کی دولت کے بدلے میں اللہ کے حکم کو چھپا لیتے ہیں اور بیچ دیتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار، یہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ کھاتے ہیں، اپنے پیٹوں میں آگ جمع کرتے ہیں۔ دوسرا عذاب یہ ہے ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ، اللہ قیامت کے دن ان سے کلام نہیں کرے گا، نظر رحمت نہیں کرے گا، ولا یزکیہم، اور نہ اللہ ان کے اندر کو سترا کرے گا، ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ آیت بنیادی طور پر ان یہودی علماء کے بارے میں نازل ہوئی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے جانتے تھے وہ آخری نبی ہیں، جانتے تھے کہ ان پہ نازل ہونے والی کتاب سچی ہے، جانتے تھے کہ وہ آخری نبی برحق ہوگا، لیکن آگے بتاتے نہیں تھے، آگے بتاتے نہیں تھے۔ تو یہ حق چھپانے کا، سچ چھپانے کا ان کو گناہ ہی ہوگا کہ ایک تو اللہ کی رحمت سے محروم ہوں گے، دوسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ان کی طرف نظر رحمت نہیں کرے گا، اور تیسرا فرمایا کہ اللہ ان کو پاک نہیں کرے گا، اللہ ان کو پاک نہیں کرے گا۔ اب دیکھیں حق بات کو چھپانا یہ کتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ نے کتنے عذابوں میں مبتلا کر رکھا ہے، اور آج کے دور میں حق بات کو بیان کرنا، سچ بات کو بیان کرنا یہ انتہائی مشکل ترین معاملہ ہو گیا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں ذہنی طور پر، دلی طور پر اس بات پہ اپنے آپ کو قائم کرنا چاہیے کہ ہم حق بات کو سننے والے بنے، برداشت کرنے والے بنے۔ اگر ہم مسلمان ہو کر، مومن ہو کر حق بات کو سن ہی نہیں پاتے تو پھر کہیں گے کس طرح؟ یعنی ہماری یہاں صورت حال یہ ہے کہ گھر کا ماحول ہو، معاشرے کا ماحول ہو،
ओवरऑल सूरत हाल ये है कि हक बात को ना हम सुनने की सलाहियत रखते हैं, ना समझने की सलाहियत रखते हैं, और ना हमें अंदर ये ताकत है कि उस पर अपने आप को जो है कायम करें। हाल ये है कि दिन ब दिन जो है वो मुनाफ़त बढ़ती जा रही है, हक छुपता जा रहा है, झूठ ऊपर आता जा रहा है, और झूठ की बुनियाद पर जो है माशरे में बेबरकती और अल्लाह की नाराजगी की सूरत हाल वो बढ़ती चली जा रही है। और फिर सूरत हाल खासतौर पर हमारे बच्चों के हवाले से ये खतरनाक है कि हमारे बच्चे वो घर के माहौल में, दुनिया के माहौल में हक बात से इस कदर दूर हो जाते हैं कि हक बात के लिए वो अपने माँ बाप को पीछे कर देते हैं, और उनके अपने माइंड सेट में जो बात चल रही होती है वो कहते हैं कि बस जो मैंने कह दिया, जो सोच लिया, ये ठीक है, तुम सब गलत हो, तुम सब गलत। तो इसलिए हक बात को समझना, उसको सुनना, ये हमारे लिए बेहद जरूरी है। और यहाँ पे ये बात ध्यान में रहे कि जहाँ पे हक और सच बात किसी फितने का बायस बने, फसाद का बायस बने, लड़ाई का बायस बने, वहां पे उसको ना बताना बेहतर है। हजरत वसीयत रजी अल्लाह तआला अन्हु का फतवा है, आप फरमाते हैं कि तुम्हारा वो सच कि जो माशरे में फितना बपा कर दे, माशरे में फितना बपा कर दे, वो सच बुरा है, और जिस झूठ से माशरे में अमन आ जाए वो झूठ बेहतर है। बास बंदों को आदत होती है कि माशरे में रहते हुए, सोसाइटी में रहते हुए अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा के बातों को जो है वो घी मक्खन लगा के फितने और इंतशार को हवा देने के लिए, लड़ाइयाँ करवाने के लिए, जुदाइयाँ डालने के लिए, तफरीक डालने के लिए वो कई ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं कि माशरा बर्बादी का बहस बनता है। मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला के पास एक शख्स आया और उसने कहा, हजरत मैं फलां बंदे को मिलके आ रहा हूँ, वो आपको गालियां दे रहा है, वो आपको गालियां दे रहा है, उसने फलां फलां गाली निकाली है। आपने फरमाया वो तो हवा में बातें कर रहा है, उससे बुरा तो तू है कि मेरे सीने पे आके तीर चला रहा है, उसने तो हवा में बातें की, पता नहीं किस तरह बात की है, किस तरह नहीं की है, उससे बुरा तू है कि मेरे सीने पे आके तीर चला रहा है। तो हमारे माशरे में जो है हद से कम है, ये कोई एक गली मोहल्ले की बात नहीं, हर जगह पे ऐसे बंदे होते हैं कि उनको खाम खा की आदत होती है कि मतलब ये दो बैठे क्यों आए, ये दो अच्छे क्यों रह रहे हैं, ये घर सही क्यों चल रहा है, कोई ना कोई ऐसी बात जो है उनमें डाल दी जाती है कि बहुत बड़े नुकसान का बहस कर दी। हक बात करें खासतौर पर दीन के मामले में, और आदम दीन है उसके लिए तो ये छठा फर्ज है, जिस तरह उसके लिए पांच नमाजें फर्ज है, इस तरह उसके लिए ये फर्ज है कि मिंबर पे बैठ के हक और सच की बात बताए। अगर वो मिंबर पे बैठ के वो किसी की दौलत को देख के, किसी की शोहरत को देख के, किसके रोब और दबदबे को देख के, और किसी के मतलब वो कोई भी एनिमल सबक देख के वो मिंबर पे बैठ के अगर हक बात को नहीं बयान करता तो वो अल्लाह का भी मुजरिम है और अल्लाह के रसूल का भी मुजरिम है। जो बंदा यहाँ पे बैठ के हक बयान नहीं कर सकता उसको चाहिए कि ये जिम्मेदारी भी ना ले, वो बाहर फलों की रेडी लगा ले, सब्जी बेच ले, यहाँ पे बैठ के अगर हक बात को छुपा लेता है कि वो मेरा अपना है तो उसके लिए मैं अल्लाह के हुक्म को बदल के रख दूँ, वो ज्यादा होता है तो उसकी वजह से अल्लाह के हुक्म में तब्दीली कर दूँ, ठीक है, तो ये गुनाह है कि जिस पे अल्लाह ताला इतनी नाराजगी फरमाए। और इसी आयत को पढ़ने के बाद हजूर सल्लम ने कुछ और बंदे बयान फरमाए जिनको अल्लाह ताला इन अजाबों में मुबतला करेगा। एक हदीस हजरत अबू ज़र से रिवायत है और एक हदीस हजरत अबू हुरैरा से है। जो हदीस हजरत अबू ज़र से रिवायत है वो इसी आयत की तफसीर में हजरत अबू ज़र फारिग फरमाते हैं कि हजूर सल्लम ने यह आयत पढ़ी और इस आयत के पढ़ने के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन तीन शख्स होंगे जिनकी तरफ अल्लाह देखेगा भी नहीं, देखेगा भी नहीं, उनकी तरफ रहमत की नजर भी नहीं होगी, यानी वो अल्लाह की नजर में कितना बुरा आदमी, अल्लाह की नजर में कितना काबिल नफरत आदमी है,
कि अल्लाह उसको देखने नहीं चाहता, रहमत तो दूर की बात, अल्लाह देखने नहीं चाहता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहला वो शख्स जो एहसान करने के बाद एहसान जितलाता रहता है, एहसान करने के बाद एहसान जितलाता रहता है। ये है ना बीमारी वाले माशरे, गरीब की मदद की और फिर जो है अपना उससे ये उम्मीद रखी कि ये आते जाते मुझे सलूट करे, लेकिन गरीब की मदद की और उसको अपने साथ ही काम में जो है मसरूफ कर दिया, किसी जरूरतमंद की मुश्किल कुशाई की और फिर उससे जाती तमा रख लिया या उसको सताना शुरू कर दिया, ताने देने शुरू कर दिए, तंज करना शुरू कर दिए, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। बल्कि हज़रत अली मुर्तज़ा का फरमान है कि नेकी करके एहसान करके उसको जितलाने वाला वो ऐसे है कि जैसे वो अपनी नेकी ऐसे बर्तन में रखता है कि जिसके नीचे सुराख हो, जिसके नीचे सुराख की गिर जाती है ना। इस तरह कुरान मजीद में आगे आएगा सूरह इमरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि भाई एहसान के बाद किसी को तकलीफ ना दो, तकलीफ ना दो। वजूसा सलाम ने फरमाया एहसान जितलाने वाला कयामत के दिन अल्लाह की रहमत से महरूम होगा। दूसरा वजूसा सलाम ने फरमाया झूठी कसमें खा के अपना माल बेचने वाला, झूठी कसमें खा के अपना माल बेचने वाला। और उस हदीस में तीसरा वजूसा सलाम ने फरमाया कि तकब्बुर करने वाला, तकब्बुर करने वाला, कि ये तीन अफराद अल्लाह की रहमत से महरूम रहेंगे। और इसी तरह जो हदीस हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है उसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो और बातें बयान की, उसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फरमाया कि वो बादशाह जिसकी बादशाही झूठ पर मबनी, यानी अपनी रियाया के साथ झूठ बोलता है, अपनी आवाम के साथ झूठ बोलता है, तो वो जो झूठ बोलने वाला बादशाह है वो भी क़यामत के दिन अल्लाह की रहमत से महरूम होगा। और उस हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फकीर जिसको अपनी फकीरी पे तकब्बुर, अपनी ये तकब्बुर की मुख्तलिफ किस्में होती हैं, ये हर अंदर मोमिन जो है अपना मुहासबा करे और अपने आप को कंट्रोल में रखे कि वो जिस दर्जे पे है उस दर्जे में अपने अंदर तकब्बुर ना आने दे। तकब्बुर सिर्फ ये नहीं है कि जिसके पास दौलत आ गई या बंगला आ गया, कोठी आ गई, उसका रहन सहन जो है वो लोगों से मुख्तलिफ हो गया और वो जो है अपना किसी से बात नहीं करना चाहता, किसी से मिलना नहीं चाहता, सिर्फ ये तकब्बुर नहीं है। अगर आलिम को अपने इल्म पर तकब्बुर आ गया उसकी भी नेकियां बर्बाद हो गई। किसी इबादत करने वाले को, सूफी मिजाज बंदे को अपने सूफी होने पर तकब्बुर आ गया कि जीने का मैंने का इज्जत है ही नहीं, जीने का मैं हाजी है इज्जत है ही नहीं। अगर अपनी नेकी पर उसको तकब्बुर आ गया तो ये भी फिर जो है उसके लिए नेकी बर्बाद होने वाली बात। इसलिए हजरत उमर फारूक फरमाते हैं जब नमाज पढ़ लिया करो तो अल्हम्दुलिल्लाह भी पढ़ा करो और अस्तगफिरुल्लाह भी पढ़ा करो। अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए पढ़ा करो कि अल्लाह ने सजदे की तौफीक अता फरमाई, और अस्तगफिरुल्लाह इसलिए पढ़ा करो कि उस इबादत के बाद तुम्हारे अंदर तकब्बुर पैदा ना हो। तो ये सात आठ किस्म के लोग हैं कि जो क़यामत के दिन अल्लाह की रहमत से महरूम होंगे। और यही वो लोग हैं कि जिन्होंने हिदायत को छोड़ दिया और गुमराही को खरीद लिया, और यही वो लोग हैं वल्लाह बिल मग़फिरा, इन्होंने अल्लाह की बख्शिश के रास्ते को छोड़ दिया और अल्लाह के अज़ाब के रास्ते को ले लिया। आज हम अगर अपने माशरे पे नजर दौड़ाएं तो ये जो गुनाह अल्लाह की रहमत से महरूम करने वाले हैं, जो गुनाह अल्लाह की बख्शिश से हमें महरूम करने वाले हैं, हम तो आए दिन उनके खरीदार बने होते हैं, आए दिन उनके खरीदार बने होते हैं। ये मसलन देखिए बेहकदार को छुपाना, आप बेशक जिस मर्जी जगह पे जाके ये जजमेंट कर लें, आपको हर जगह पे 500-500 रुपए की खातिर आपको जो झूठे गवाह वो बड़ी तादाद में मिल जाएंगे। 500 खर्च करें, 1000 खर्च करें, जिसके खिलाफ मर्जी झूठी गवाही ले लें, जिसके खिलाफ मर्जी झूठी कसम ले लें,
जिसके खिलाफ जो मर्जी बयान वगैरह करवा दें। वही अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो हक जानने के बावजूद छुपाते हैं उनके लिए यह अज़ाब है, वो हिदायत को छोड़ के गुमराही खरीद रहे हैं, अल्लाह की बख्शिश को छोड़कर अल्लाह के अज़ाब को दावत दे रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया फमा अस्फलहुम, वो दोज़ख की आग पे कैसे सबर करेंगे। दुनिया की आग हमारी बर्दाश्त में नहीं है, हम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते, और जहन्नम की आग के जो दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा है, ये गुनाह करके हम वो आग कैसे बर्दाश्त करेंगे। इसलिए ये कोई मामूली गुनाह नहीं है, बल्कि ये अल्लाह की मगफरत उसकी रहमत से जो है महरूम करने वाले गुनाह है। और वो इसलिए करते हैं कि इस किताब के साथ दुश्मनी करते हैं कि ये किताब जो कि अल्लाह की तरफ से हक है। वही नज़ीन नख्ता लफूफी किताब लफी शिकाब की मई, और जो अल्लाह की किताब में इख्तलाफ करते हैं वो अल्लाह की रहमत से बहुत दूर हो जाते हैं। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है, अल्लाह ताला बहसियत मोमिन हमें अपनी इस लायक किताब को अपनी सारी जिंदगी के लिए जेवर बनाने, इसकी मार्फत हासिल करने, इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जो अल्लाह ताला ने इसमें अपनी रहमत के करीब करने वाले आमाल बयान फरमाए, अल्लाह वो करने की, और जिन आमाल से हम अल्लाह की रहमत और मगफरत से दूर होते हैं अल्लाह उन अमलों से उन कामों से दूर रहने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا حي يا قيوم ارحمنا واغفر لنا ذنوبنا وارفعنا واصلح لنا شؤوننا اللهم ربنا تقبل منا هذه الصلاة والشهادة وارسل قرآننا